गाइज आज मैं आपको बताऊंगा कि थार भारत में इतनी ज़्यादा फेमस क्यों है और क्या रीज़न है इसका जिसके कारण थार इतनी ज़्यादा फेमस है। इसके मेनली 3 रीज़न्स हैं। पहला रीज़न इसकी बेहतरीन लुक और डिज़ाइन, और सेकंड रीज़न यह है कि इसमें लगा हुआ पावरफुल इंजन 2184 सीसी का लगा हुआ पावरफुल इंजन, इसकी वजह से दमदार पावर प्रोड्यूस करती है। तीसरा कि ये सबसे कम प्राइस में मिल सकती है बेस्ट ऑफ रोडिंग कार।